नमस्कार दोस्तों, पोल्ट्री इंडिया टीवी चैनल में आपका रोज की तरह स्वागत है। मैं हूं अमित नागपाल। हम आपको डेली देते हैं ब्रॉयलर और अंडे के थोक भाव पूरे हिंदुस्तान के। शुरू करते हैं दिल्ली 360 रुपये के 100 अंडे बिकते हुए, जबलपुर 355 रुपये के 100 अंडे बिकते हुए, विजयवाड़ा 359 रुपीज़ पर 100 एग, पंजाब नॉर्थ इंडिया में 355 रुपये के 100 अंडे का रेट खुला है। राजस्थान की बात करें तो 335 रुपये 100 अंडों का रेट खुला है। मुंबई 400 रुपये 100 अंडे का रेट। हैदराबाद साउथ की मार्केट 355 रुपये पर 100 एग। नमक्कल बहुत बड़ी मार्केट है हिंदुस्तान की अंडा उत्पादन में, 387 रुपये का रेट खोला है। बरवाला नॉर्थ इंडिया में अंडे उत्पादन में सबसे बड़ा गढ़, 335 रुपये के 100 अंडे। अब बात करते हैं चिकन पर 100 चिकन पर केजी थोक भाव। बिलासपुर 85, गुवाहाटी 75 रुपीज़ पर केजी, कोलकाता 69 to 70 रुपीज़ पर केजी, भोपाल 80 रुपीज़ पर केजी का रेट खुला है। हल्की सी मार्केट संभलती हुई उत्तर प्रदेश चलते हैं, 60 रुपये का रेट खुला है मात्र। कानपुर मात्र 62 रुपये पर केजी ब्रॉयलर चिकन का रेट खुला है। वाराणसी 62 रुपये का रेट खुला है। अलीगढ़ 63 रुपये, रायपुर 75 रुपीज़, बनारस और पूना का रेट सेम है, 67 रुपये का रेट खुला है। नासिक पूरे हिंदुस्तान की बहुत बड़ी मार्केट में से एक मार्केट और आसपास के कई राज्यों के रेट नासिक से ही डिसाइड हो जाते हैं। तो नासिक मुंबई 66 रुपये पर केजी थोक भाव आप समझिए। बिहार, झारखंड, उड़ीसा के रेट भी जो है वो पटना की मार्केट से डिसाइड होने शुरू हो जाते हैं। वहाँ 74 रुपीज़ पर केजी का रेट खुला है। दोस्तों, रेट सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कल सुबह फिर हाजिर हो जाएंगे पूरे हिंदुस्तान के ब्रॉयलर और अंडे के थोक भाव लेकर। वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।